अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पकड़ दकड़ बहुत हुई, अब बात आई रियायत की तरफ। यानी आपने देखा शुरू में सहखास के ख़िलाफ़ पकड़ दकड़ शुरू हुई, तो सारे मामला जब सामने आते हैं, जब पकड़ दकड़ शुरू होती है तो उस वक्त इनके पास जो फिगर होता है वो और होता है। जब पकड़ दकड़ होती है तो फिर अंदाज़ा होता है कि हम इस काम को कैसे सर अंजाम दे सकते हैं। तो अब उन्होंने तमाम को मौका दे दिया है। इससे पहले ये मौका मलिक अब्दुल्ला के दौर में दिया गया था कि हर कोई नकल गफाला कर सकता है, हर कोई अपना महना तब्दील कर सकता है, चाहे वो विजिट वीज़े पे आया है, चाहे वो किसी भी वीज़े पे है, जो भी आप चाहे उम्रे के वीज़े पे भी क्यों ना आया है, वो बंदा नकल गफाला कर सकता है। अब भी उन्होंने वैसी ही एक ऑफ़र जारी कर दी है कि जो विजिट वीज़े पे आए हैं वो भी नकल गफाला कर सकते हैं, कोई भी पेशा अख्तियार कर सकते हैं अपने मुतलका जिस काम में वो महारत रखते हों या जिस काम में उनकी तालीम हो, तो वो पेशा अख्तियार करके वहाँ पे ट्रांसफ़र ले सकते हैं, पहली बात। इसी तरह सायखास, आमल मंडली या दीगर जो इस तरह के पेशे हैं जिनका मकतब अमल का फ़ीस नहीं है, जैसे आमल मंडली वगैरह है, सायखास है, आमल मजरा वगैरह है, इस तरह के रिलेटेड पेशे जो है, तो ये तमाम पेशे भी अब ट्रांसफ़र कर सकते हैं, बशर्ता कि उनका पहला कफ़ील भी राज़ी हो और नया कंपनी या मसस्सा जिस मंशा में वो जाना चाहते हैं वो भी राज़ी हो उसे लेने के लिए। तो अगर दोनों तरफ राज़ी हों तो वो बंदा भी ट्रांसफ़र भी कर सकता है, अपना पेशा भी तब्दील कर सकता है। इसी तरह मैंने पहले भी बता दिया आपको कि जो विजिट वीज़े पे आए हुए हैं वो भी अपना इकामे पे ट्रांसफ़र हो सकते हैं, नकल कफ़ाला कर सकते हैं, अपना कोई पेशा अख्तियार कर सकते हैं। तो ये है अब नया मसूल। इससे आगे चल के इंशाअल्लाह ताला कुछ मज़ीद आसानियाँ होंगी, आपको उसके बारे में भी आगाह करते रहेंगे। मज़ीद इस तरह की इन्फॉर्मेशन के लिए मैंने आपको हमेशा कहा है कि टिकटॉक पे एक स्मॉल वीडियो बनती है, यहाँ पे ज़ाहिर बात है मुझे एक मुख्तसर सी वीडियो बनानी पड़ती है, लेकिन अगर कोई भाई तफसील से वीडियो के नुकात जानना चाहता है तो उसे चाहिए मेरे चैनल पे विज़िट करे। इन्फॉर्मेशन KS से मेरे यूट्यूब चैनल का नाम है, आप सर्च कर सकते हैं यूट्यूब पे इन्फॉर्मेशन KS से। इंशाअल्लाह ताला सऊदी अरबिया के जितने भी मामलात हैं हम उनको लेके चलते हैं। एक मामला यहाँ पे और रखना चाहता हूँ, बहुत ज़्यादा भाई सनद अमर पे बसमा लगा देते हैं और बाद में उन्हें बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। तो मैं जिन्होंने बसमा नहीं लगाया उन्हें सख्ती से मना करूँगा कि आपने बसमा नहीं लगाना, किसी सूरत बसमा नहीं लगाना, सफ़ेद पेपर पे बसमा नहीं लगाना या सनद अमर पे बसमा किसी सूरत नहीं लगाना। एक बात तो ये होगी। दूसरी बात, जिन्होंने लगा दिया अगर वो इस मुश्किल का शिकार हैं तो वो मेरे यूट्यूब चैनल पे विज़िट करेंगे तो मैं वहाँ पे उनके लिए एक वीडियो बनाऊँगा इंशाअल्लाह ताला कि वो इससे कैसे छुटकारा हासिल कर सकते हैं। अगर फ्रॉड के ज़रिए उन्हें मतलूब किया गया है, वांटेड किया गया है, तो मैं उनकी जाँच छुड़वाने में उनकी मदद कर सकता हूँ इंशाअल्लाह ताला। बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।